दोस्तों अगर आपका भी किसी भी कंपनी का फ़ोन है, चाहे वो आपका किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, अगर उसका आपका स्पीकर जो है वो कम आवाज़ देने लगा है, कॉल करते पे आपको कम आवाज़ आ रही है, या आपका कोई गाना या वीडियो चला रहा है उसमें आपको कम आवाज़ आ रही है, आपका स्पीकर जो है वो आवाज़ कम देने लगा है, तो उसको हम किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं। तो उसको मैं यहाँ पर आपको 2 मेथड बताने वाला हूँ, एक तो ऑनलाइन और एक ऑफ़लाइन। 2 तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपने ये 2 तरीके अपने फ़ोन में कर लिए तो 100% आपके फ़ोन का भी आवाज़ जो है वो बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले हम चलेंगे यहाँ पर अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र के अंदर, जैसे कि हम अपना गूगल का क्रोम ब्राउज़र इस तरीके से ओपन करेंगे। यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको लिखना है आपको क्लीनर फिक्स, इतना आपको लिखना है। ये देख लीजिए, स्पीकर क्लीनर फिक्स, इतना आपको लिखकर यहाँ पर आपको कर देना है सर्च। जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने फर्स्ट वाला वेबसाइट ये वाला आएगा, फिक्स माई स्पीकर, ये वाला आपको वेबसाइट मिलेगा सबसे पहला, ये वाला। यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर ये वेबसाइट मिलेगा, इस पर आपको करना है एक बार क्लिक। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट जो है उस तरीके से ओपन होकर आएगा, और यहाँ पर आपको दिखेगा एक बटन, ये वाला, यानी डस्ट का, और यहाँ पर ब्लू का, और ये साथ में वाटर का, यानी कि ब्लोअर। इस पर आप क्लिक जैसे ही आप करेंगे तो आपके फ़ोन से एक भयानक सी आवाज़ निकलेगी, जिससे कि आपके फ़ोन का साउंड जो है वो ऑटोमेटिक खुल जाएगा। तो यहाँ से इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ से एकदम तेज़ी से एकदम साउंड्स निकलेगा, जिससे कि आपके मोबाइल का स्पीकर जो होगा, अगर दब गया होगा या डैमेज हो गया होगा या उसमें धूल आ गई होगी या पानी से ख़राब हुआ होगा, तो वो यहाँ से ठीक हो जाएगा। चलिए, अब यहाँ से ये मेरी फर्स्ट सेटिंग हो चुकी है, जो मैंने आपको बता दिया, ये होता है ऑनलाइन प्रोसेस। अब ऑफलाइन में हमें यहाँ पर क्या करना है, ऑफलाइन में हमें ये सेटिंग का बटन मिलता है, अपने हर किसी फ़ोन में ये सेटिंग का बटन होता है, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। जब आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाए तो यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, ये वाला, यहाँ से भी आप अपने फ़ोन के साउंड को बढ़ा सकते हैं। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस तरीके का ऑप्शंस आ जाएगा। ऊपर की तरफ आपको स्क्रॉल करते जाना है, और नीचे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ओ रियलिटी ऑडियो का, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से अगर आपका मूवी या गेमिंग या म्यूजिक पर क्लिक होगा तो उसको यहाँ पर आपको स्मार्ट वाले पर क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका, चाहे आप मूवी देखें, चाहे आप गेमिंग करें, चाहे आप म्यूजिक यानी कि कोई गाना सुने, तो आपका फ़ोन साउंड अच्छा देगा। तो ये वाला आपको सिलेक्ट कर लेना है। बस यही 2 सेटिंग आपको करना है अपने फ़ोन में। उसके बाद में आपका फ़ोन किसी भी कंपनी का हो, आपके फ़ोन का वॉइस जो है वो, स्पीकर का जो आवाज़ है वो एकदम लाउडली हो जाएगा, तेज़ बजने लगेगा। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो, तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।